हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo V27 Pro एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप जो है, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की प्रॉब्लम आती है, जैसे कि आपके स्पीकर में से रुक रुक के साउंड की आवाज़ आती है या फिर साउंड की आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आती है, तो आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले तो कन्फर्म कर लेना है कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन में डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग होती है, वो आपकी कहीं चालू तो नहीं है। अगर वो चालू है तो उसे आपको बंद कर देना है। चेक कैसे करना है? देखिए, आपको स्टेटस बार ओपन करना है, इसमें आपको ना डू नॉट डिस्टर्ब का ये आइकन आपको मिल जाता है। डू नॉट डिस्टर्ब का आइकन अगर आपका ये इस तरीके से ब्लू कलर में अगर चालू है तो आपको इसे टैप करके ऑफ कर देना है। कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन की सेटिंग जो डू नॉट डिस्टर्ब की होती है ये चालू रहती है, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन में से कोई भी साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो हमें लगता है कि हमारे स्पीकर में प्रॉब्लम आ गया है। अगर दोस्तों स्टेटस बार में आपका डू नॉट डिस्टर्ब का आइकन नहीं मिलता है तो आपको करना क्या है, इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है और यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इसे सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको नीचे ये ऑप्शन मिल जाता है डू नॉट डिस्टर्ब का सेटिंग। ठीक है, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपकी डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग के सामने वाला बटन अगर आपका ऑफ है इस तरीके से, तो आपको इसे ऑन है तो इसे ऑफ कर देना है, ब्लैक कलर में बटन ऑफ हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको दो तरीके बता दी डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग को बंद करने के। और आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि आपको मोबाइल फोन में चेक करना है कि आपका मोबाइल फोन कहीं साइलेंट मोड पे एक्टिवेट तो नहीं है। आपका साइलेंट मोड अगर एक्टिवेट है तो उसे आप डीएक्टिवेट कर दीजिए। इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल फोन का स्टेटस बार ओपन करना है, इसमें आपको ये साइलेंट मोड मिलता है। अगर ये साइलेंट मोड इस तरीके से ऑन है ब्लू कलर में आइकन, तो ऐसे आपको ऑफ कर देना है। ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि हमारा साइलेंट मोड जो है वो एक्टिवेट होता है, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में से कोई भी साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। और दोस्तों यहाँ पर जो है आपको एक तरीका और बताता हूँ कि अगर साइलेंट मोड का आइकन है आपको यहाँ पे नहीं मिलता है तो आपको करना क्या है, मोबाइल फोन के साइड में जो वॉल्यूम बटन होता है इसे आपको एक बार टैप करना है। आपका अगर ये जो ऊपर की साइड में जो बेल का आइकन होता है, अगर इस तरीके से एक लाइन लगी होती है क्रॉस की, तो एक क्रॉस की लाइन लगी होती है, इसे आपको टैप करना है, क्रॉस की लाइन हट जाएगी। ठीक है, अब आपको करना क्या है, ये जो आपके इस पेज में सबसे नीचे 3 लाइंस होती है इस पेज में, इन 3 लाइन पे आपको टैप करना है। एक बार टैप करेंगे तो आपका इस तरीके से पेज ओपन होगा। अगर ये आपकी वॉल्यूम की आवाज़ अगर कम है ना नीचे, तो इस पॉइंटर को आपको फुल कर देना है। ठीक है, इस तरीके से फुल कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की स्पीकर की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है कि आपको जो है ना एक चीज़ और चेक कर लेनी है, आपके मोबाइल फोन के जो स्पीकर्स होते हैं ना नीचे की साइड में, ये जो होते हैं ना, ये सभी के सभी जैक वगैरह, ये ईयरफोन कनेक्ट करने का या जो भी सिस्टम है, ये आपको क्लीन कर लेने, साफ कर लेने। ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि हम अपने मोबाइल फोन को लंबे समय से यूज़ करते हैं तो इनके अंदर जो है ना डस्ट जमा हो जाती है, धूल जमा हो जाती है। ठीक है, तो इन्हें जो है साफ कर लेना अच्छे से। ध्यान रखना है दोस्तों कि आपको जो है हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है ना, क्योंकि इसके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं वो आपके डैमेज नहीं होने चाहिए, आपको ज़्यादा दबाव के साथ साफ नहीं करना है। ठीक है ना, हल्के हाथों से साफ करना है, या फिर आप जो है किसी और से साफ करवा लीजिए। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से भी आपके मोबाइल फोन की स्पीकर की प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। एक टिप आपको मैं और बताता हूँ। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन के साइड में जो पावर बटन होता है, इस पावर बटन को आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, उंगली से दबा के रखिए इस तरीके से, तो आपका यहाँ पर जो है ना स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा। इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है। रीस्टार्ट के ऑप्शन पे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। ठीक है, रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम होती है, यानी कि कमियां होती है, वो कमियां दूर हो जाती है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है रीस्टार्ट करने से। इस तरीके से भी आपके मोबाइल फोन की स्पीकर की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक प्रोसेस में आपको और भी बता देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट कर लेना है। रीसेट कैसे करते हैं, यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है कि अपने मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। ठीक है, सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, सबसे नीचे आपको ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम का। सिस्टम पे आपको एक सिस्टम पे सिलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको नीचे ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑप्शन, इसे सिलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट। ठीक है, इस सेटिंग को सिलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा। इरेज ऑल डेटा पे सिलेक्ट करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है, फोटो वीडियो डॉक्यूमेंट जो कुछ भी है ना डेटा है, वो आपको किसी दूसरे डिवाइस में ट्रांसफर कर लेना है, यानी कि मेमोरी कार्ड में, कंप्यूटर, लैपटॉप या किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लेना है। आपकी जो जीमेल आईडी होती है, जीमेल आईडी आपको लिख के रख लेनी है और उसका पासवर्ड भी आपको लिख के रख लेना है, ताकि आप अपने मोबाइल फोन को दोबारा से लॉगिन कर सके। क्योंकि आप दोस्तों इस मोबाइल फोन को अगर रीसेट करेंगे तो आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है वो सारा का सारा डिलीट हो जाएगा। ठीक है ना, तो इस तरीके से आपके भी मोबाइल फोन की स्पीकर की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीसेट करने से। ठीक है ना, तो इन सभी प्रोसेस का आप ध्यान रखिए। ठीक है, और दोस्तों अगर ये सारे प्रोसेस करने के बाद भी अगर आपके मोबाइल फोन का स्पीकर की प्रॉब्लम अगर सॉल्व नहीं होती है, तो एक लास्ट तरीका बचता है आपके स्पीकर को ठीक करने का। आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर में जाना है, वहां पर अपने मोबाइल फोन को दिखा देना है। वहां पर जाने से ही आपके मोबाइल फोन की स्पीकर की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों ध्यान रखना है कि आपको जितने भी मैंने आपको यहाँ पे टिप्स बताए हैं स्पीकर की प्रॉब्लम की सॉल्व करने के, ये सभी तरीके जो है काम
काम करते हैं, बिल्कुल ही डेफिनेटली काम करते हैं, लेकिन आपको जो सर्विस सेंटर जाने के मैंने आपको एडवाइस दिया है, ये एक लास्ट ऑप्शन बचता है अगर आपके मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो। लास्ट ऑप्शन है सर्विस सेंटर जाना, ठीक है?